स्वागत है दोस्तों हमारे इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे रेसिपी फ्रेश डी कफ सिरप के बारे में, जो कि एक ड्राई कफ के लिए यूज़ होता है। और बात करें इसकी कंपोजिशन की तो इसमें क्लोरफेनार्मिन, मेलेट, डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन और फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड होता है, जो कि एक ड्राई कफ के लिए यूज़ किया जाता है। डिटेल में वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से पूर्व मिलते रहे।